बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल किचन विद हूर। किचन विद हूर में आप सबका बेहद खुश आमदीद, आप सबका बेहद शुक्रिया अदा करती हूँ जो मेरे हमारे चैनल को पसंद करते हैं, वीडियो में कमेंट्स करते हैं, और जो नए आने वाले हैं उनका भी दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। आज मैं किचन विद हूर में आपके लिए नज़ला ज़ुकाम, जैसे आजकल तो ये मौसमी असरात की वजह से नज़ला ज़ुकाम तो आम सी बात बन जाती है, ठीक है, चेस्ट इन्फेक्शन ये वो, ठीक है, हम मेडिसन वगैरह भी लेते हैं, मगर फिर भी कुछ घरेलू ट्रीटमेंट भी है, उसको भी साथ अगर फॉलो किया जाए तो जल्दी इंसान को फ़ायदा हो जाता है, ठीक है। इसके लिए जो मैं चीज़ शेयर करूँगी आपके साथ, एक कहवा की रेसिपी शेयर करूँगी। इसके लिए मुझे देखिए मैंने उबाल के अभी रखा है, ठीक है। इसके लिए मुझे चाहिए एक आधा सेब, उसको काटा है, और जिंजर यानी अदरक, ठीक है, 1 इंच का टुकड़ा वो था। इसको अच्छे से आपने उबाल लेना। 1 कप मैंने पानी डाला था, ठीक है, ये हाफ़ रह गया है, ठीक है। अब मैं इसको स्ट्रेन करती हूँ आपके सामने। अच्छे से इसको उबाल लेना। ये देखिए अभी इसमें से भाप नहीं कर रही है, जब ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए, नॉर्मल ज़्यादा पीने के लायक हो जाए, अभी ये बहुत गर्म है, ठीक है, फिर आपने इसमें शहद ऐड करनी है, ठीक है। और उसके पहले आपने इसमें डालना है, मतलब ये मेरे पास, अगर आपके पास मलट्ठी पाउडर नहीं है तो मलट्ठी वैसे ही मिल जाती है, ठीक है, वो आपने इसमें हल कर देनी है, ठीक है। अगर आपके पास शहद नहीं है तो आप इसमें मिश्री ऐड कर लें, ठीक है। शहद के वैसे इसलिए फ़ायदे हैं कि ये नज़ला ज़ुकाम, गले के इन्फेक्शन के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत इफ़ेक्टिव है, ठीक है। आपको समझ आ गई होगी कि हमने लेना है सेब लेना है, आधा सेब, उसको काट लेना है, ठीक है। और 1-1.5 इंच का टुकड़ा अदरक का था, उसको अच्छे से उबाल लेना है। उबालने के बाद जब स्ट्रेन करें तब इसमें आपने मलट्ठी ऐड कर लेनी है। अगर आपके पास मलट्ठी की स्टिक है तो वो भी आप इस पहले कौवे में डाल लें, ठीक है। तो उबालने के बाद स्ट्रेन कर लें। तो फिर जब ये नॉर्मल टेम्परेचर पर हो जाए, इसकी भाप कम हो जाए, पीने के लायक हो जाए, फिर आपने इसमें शहद ऐड करना है, क्योंकि शहद गरम गरम चीज़ में नहीं ऐड करते, इसकी हिफाजत ख़त्म हो जाती है, इसलिए मैंने आपको कहा, ठीक है। अगर आपको किसी बात की समझ ना आए तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में पूछिएगा, ठीक है। नीचे दिए गए बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं कि अच्छी और कारआमद वीडियो में, एक दूसरे के साथ अच्छी बात शेयर करना भी सदका जारी है, ठीक है। अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।